अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं इफ्तिखार अली, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इसागर बैंक। तो दोस्तों आज हमारे पास ये लाइन पम्प आया है जिसको हम बोलते हैं डोंकी पम्प आया है। तो दोस्तों इसका मसला ये था कि ये पानी नहीं उठा रहा। तो पानी ना उठाने की वजह बात जो सी है वो आपके साथ अभी शेयर करूँगा, क्या क्या इसमें मसला होता है और किस वजह से ये पानी नहीं उठाता। ठीक है दोस्तों, तो हमने ये डोंकी पम्प का ये ऊपर वाला जो हेड है ये हमने खोला है, ये आप चेक कर सकते हैं, ये वाला। ठीक है, डायमंड का ये पंप है, ये आप चेक कर सकते हैं। अगला ये डायमंड का पंप है। ठीक है दोस्तों, 2500। तो ये आप चेक करें कि ये हमने इसको खोला है और इसके जो वाल हैं दो वो बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, जो बीच में से उसके अंदर वो लगे हुए नहीं थे, इसकी वजह से ये पानी नहीं उठा रहा था। ये आप चेक कर सकते हैं, इसके अंदर ये स्प्रिंग होता है, उसके अलावा ये वाशिल होती है, ये इस तरह लगा होता है ये चीज़। ठीक है दोस्तों, तो ये इसकी वजह से ये पानी का मसला कर रहा था। ये देखें, ये आप वाल जो है ना ये बिल्कुल मूवमेंट नहीं कर रहा था। ठीक है दोस्तों, ये जिस तरह ये वाल दोनों लगे हुए हैं इस तरह ये दोनों वाल बीच में से टूटे हुए थे। ठीक है, आप चेक कर सकते हैं, ये दो वाल लगे हुए हैं और दो वाल इसके अंदर ये नहीं है, तो इसकी वजह से ये पानी नहीं उठा रहा था। ये डोंकी पम्प तो आप सबको पता है भाई ये किस चीज़ पे किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। ये डोंकी पम्प लाइन का पंप होता है जो लाइन से पानी खींचता है। अगर दूर तक भी पानी, अगर आपका पानी दूर तक भी है तो उसको भी ये खींच के आराम से ले आता है। तो ये आप अंदर से चेक कर सकते हैं, अंदर इसकी बोखियाँ जो सी है वो बिल्कुल बेहतरीन है। ठीक है दोस्तों, ये आप चेक करें। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये टाइट भी है, अंदर से बोखी का जो सी है वो भी बिल्कुल अपनी जगह पर वो बेहतरीन है। ठीक है दोस्तों, तो ये पानी अंदर ये आप चेक कर सकते हैं, अंदर का भी रुका हुआ है पानी। ठीक है, अब हम आपको इसका ये फॉल्ट हमने आपको बता दिया है। अब क्या करेंगे, इसकी सफाई करेंगे, वाल बोगियाँ सारा कुछ चेंज, वाल और जैन किट जो सी है वो आपने लाजमी जब भी आप खोलें जैन किट जो सी अगर आपके पास थोड़ी बहुत वो ख़राब हुई हुई है या ठीक है वो लाजमी चेंज करेंगे, क्योंकि उसकी वजह से भी ये एयर का मसला बनाता है और प्रेशर इसका कम होता है, प्रेशर कम छोड़ देता है। तो अब हम इसके वाल चेंज करते हैं दोस्तों, तो आपको दिखाते हैं वीडियो के साथ। तो भाई साहब गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को लाजमी दबाया करें। इंशाल्लाह मज़ीद भी और वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो वाल अब चेंज करते हैं। वाल का क्या, ये हमने वाल मंगवा लिए हैं, अच्छे वाले वाल लाए हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, जिस तरह आपने एक एक अगर आप अगर आप भूलते हैं तो भूलने के आपने क्या करना है कि आपने जब भी खोलना है आपने एक एक वाल जो है ना वो एक एक लगाना है। एक एक वाल खोलें और एक एक वाल इसको लगाएं कि आपको भूलने में आपको आसानी हो लगाने में। ठीक है दोस्तों, जब भी आप लगाएं इसको, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जब भी आप इसको लगाएं, एक खोलें एक लगाएं, एक खोलें एक लगाएं, इससे ये आगा कि आपको भूलेंगे नहीं और आप आसानी से जो सा इसको लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये दो हमने खोल लिए हैं। ये दूसरा हम वाल अभी लगाते हैं, आपको दिखाते हैं। ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, दो वाल आपने एक मूवमेंट पे लगाने हैं और दो वाल जो से वो एक तरह लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, इससे ये होगा जो सक्शन और जो डिलीवरी है वो आपकी जो सी है वो बेहतरीन लगेगी। ठीक है दोस्तों, ये दो हमने वाल लगा दिए हैं। अब हम इसके एक जोन से है वो हमने ये साइड पे मुंह रखा है और दूसरी साइड का हमने दो वाल लगाने हैं वो हमने इसके उल्ट साइड पे लगाने हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, दो हमने ये इसका स्प्रिंग का मुंह ऊपर रखा है, अब हमने ये उल्टे लगाने हैं इसके अंदर। ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये चेक कर लेते हैं। इसकी आपने मूवमेंट लाजमी चेक कर लेंगे, स्प्रिंग के अंदर तड़ होगी तो तब ये आपका जो सा है वाल काम करेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये चारों वाल हम अभी आपको डाल के चेक करवाते हैं इसकी।
ये देखो दोस्तों, अब हमारे वाल जो से है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये डल चुके हैं और इसके अंदर तड़ भी माशाल्लाह बहुत है, फिट हो गया, नए वाल हैं। अब आपने क्या करना है, ये जो जैन किट होती है ये फटी होती है, इसको आपने लाजमी आपने उतार लेना है। उतार के आपने लाजमी नहीं लगानी है। जब भी आप डोंकी पंप अगर खोलते हैं, ठीक है, तो आपने इसको लाजमी आपने इसको चेंज करना है। पेपर कटर की मदद से आपने इसकी जो सी जैन बकाया जो लगा होगा वो आपने इसको आराम से उतार लेना है। ये आपने इसको अच्छी तरह सफाई करनी है कि इसके ऊपर जो सा है कोई भी जैन जो फालतू एक्स्ट्रा जैन था वो इसके ऊपर ना हो और वो वहाँ से एयर ले। ठीक है दोस्तों, ये देखिए अच्छी तरह सफाई इसकी करनी है। अच्छी तरह सफाई करके आपने इसको फिर अगले जो दूसरा जैन है वो आपने इसको आराम से लगा देना है। ठीक है दोस्तों, ये आप चेक कर सकते हैं। इसकी सफाई आपने बिल्कुल इतनी अच्छी से करनी है कि ये जो जैन दूसरा है वो आपका जो नया जैन है वो आराम से इसके ऊपर बैठ जाए और आपकी कोई भी वहाँ से कहीं से भी एयर का मसला ना बने। जब आप फिटिंग करते हैं तो आपको जो सा मुश्किलात ना हो, आपको फिर खोलना जोड़ने का मसला ना पेश हो। ठीक है दोस्तों, आप ये चेक कर सकते हैं, बिल्कुल हमने प्लेन कर दी है। ठीक है, अब हम इसका हेड का भी आपको ये देते हैं कि आपने इसको भी अच्छी तरह सफाई इसकी करनी है। शाना चलाओ, ये आप चेक कर सकते हैं कि किस तरह हमने इसकी अच्छी तरह सफाई इसकी की है कि ये आप चेक करें। ठीक है दोस्तों, अब हम इसको जैन किट लगाते हैं। एक दोस्तों, एक ऊपर वाला जैन है ये यहाँ लगेगा और एक जिसके हेड पे लगेगा। ठीक हो गया दोस्तों, अब हमने क्या करना है कि इसकी सक्शन और डिलीवरी देखनी है। आपने इस तरह इसको ध्यान से, ये जो सी प्लेट है ये आपने लाजमी ध्यान से रखनी है कि आप सक्शन वाली जो साइड है वो सक्शन पे ही रखें और डिलीवरी जो वाली साइड है वो डिलीवर पे रखें, क्योंकि अगर डिलीवर और सक्शन आप चेंज कर देंगे तो आपको बड़ा वो हेड भी जब आप चलाते हैं तो हेड भी ये फट जाता है उसकी एयर आने की वजह से। तो आपने लाजमी इसको ख्याल करना है कि आपने इसको लाजमी ज़रा ध्यान से लगाना है। अब आपने क्या करना है, नीचे वाली जो आपने देखनी है रेंज कि आपने नीचे वाली जो दरमियान वाली ये पट्टी है, आगे लाओ, ये नीचे वाली जो आपकी लाइन है ये आप चेक कर सकते हैं। ये वाली लाइन आपने ये चेक करनी है कि किस रेंज पे आ रही है आपकी। अब आपने ये देखनी है कि ये किस साइड पे आ रहा है, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, आप ये उल्टा लगाएंगे तो आपका ये पानी नहीं उठाएगा और आपकी ये नहीं बनाएगा। तो लाजमी ये आपने प्लेट जब भी लगानी है इसका ख़ास ख्याल रखना है कि ये जो पुली आपकी साइड लगी हुई है, पुली वाली साइड जो सी है वो आपने ये स्प्रिंग वाली जो साइड है, ये जो वाल हैं ये दोनों इस पुली वाली साइड पर रखने हैं। जब आप पुली वाली साइड पर रखेंगे ये दो वाल तो आपका इंशाल्लाह ये अच्छी जगह सही करके लगेगा और आपका प्रेशर रिलीज़ भी नहीं होगा और आप पानी से बेहतरीन हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आपने ये देखें, ये लाइन आप यहाँ पे रखेंगे तो आप ये सामने बिल्कुल ऑपोजिट आ जाएगी, ये आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों आगे लो शान, आपने क्या करना है कि जब भी आपने अगर बोकी चेक करनी है आपने, तो आपने सबसे पहले इसको क्या करना है कि ये जो से इसका हेड लगा होता है इस साइड पे, ये आप इधर चेक करवा सकते हैं कैमरामैन मेरे, ये आप चेक करें अंदर से, ये जो सा हेड है ये आपने खोल लेना है, ये वाली चीज़ लगी होती है इधर। ठीक है दोस्तों, ये लगी होती है। अगर आपका मसला कह रहा है सेक्शन में मसला कह रहा है, ये आपने पहले खोल के चेक कर लेना है कि आपका बोकियाँ जो सी है वो ठीक है या ख़राब है। अगर बोकियाँ ख़राब है तो आपने ये हेड से आपने इधर से भी चेंज कर सकते हैं। आपको ऊपर वाला जो हेड है वो खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ से आप आराम से जिसको निकाल सकते हैं, चूड़ी खोल के इसकी, तो आप इसको बाहर निकाल के यहाँ से बोकियाँ आप चेंज करके आप इसको वापस लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आपको वो लगाने की ज़रूरत या ऊपर वाला हेड खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो लाजमी दोस्तों इसके अंदर पहले पानी डाल लिया करें, थोड़ा सा पानी डाल के ये जो सी बोकियाँ हैं वो जब आप चलाते हैं तो वो खुश्क ना चले, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये रेंज आपने लाजमी ख्याल इसका करना है कि ये आपने जो सा है प्लेट जो सी है वो उसका ख्याल लाजमी करना है कि ये आपकी गलत ना लगे। ठीक है दोस्तों, अब ऊपर हम जैन लगाते हैं एक और, ये हमने लगा दिया। ठीक है दोस्तों, ये हम इधर जैन लगा दिया हमने, ठीक हो गया। अब हमने हेड लगाना है, तो हेड वाला जो आपने चीज़ देखनी है ये भी आपने लाजमी इसका ख्याल करना है
ये आप वैसे तो सक्शन और डिलीवरी लिखी होती है, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक हो गया, ये आप चेक कर लें। ठीक है, सक्शन और ये डिलीवर। ठीक हो गया, ये डिलीवर लिखा हुआ है और ये सक्शन लिखा हुआ है। और सक्शन वाली आपने लाजमी ख्याल करना है कि सक्शन वाली जो चीज़ है वो आपने पुली वाली साइड पे रखनी है। ठीक है क्या, नीचे जिस तरह स्प्रिंग हमने ऊपर रखे थे, तो ये हमने सक्शन जो उसकी वो भी लाजमी पुली वाली साइड पे रखनी है। अब हम इसको काबले लगाते हैं और आपको चेक करवाते हैं इसकी सक्शन कि कितनी ज़्यादा है माशाल्लाह। ये छोटी छोटी मालूमात होती हैं, ये आप लाजमी भी अगर कोई भी आपका मकैनिक या घर में कोई भी आपको ठीक करने आता है पम्प, डोंकी पम्प, तो आप उसको बता भी सकते हैं कि यार ये देखो आप इस तरह से आप गलत कर रहे हो, या कोई भी आप जो सा अगर पानी आपका मसला कर रहा है डोंकी पम्प, तो आप उसको बता सकते हैं कि यार आप जो सा ना इस तरह इसको सेट नहीं सही कर रहे हो, आप इस तरह ये देखो इस तरह कर सकते हो। ये आप चेक कर सकते हैं, ये 4 काबले होते हैं। ये पहले हमने थोड़ा सा मुश्किल से खोलने में आपको दिखाया नहीं है, खोलने में इतनी मुश्किलात नहीं होती, ये 4 काबले ही होते हैं। उसके बाद आपने जो सा इसको ये फिटिंग में भी ये बिल्कुल 4 काबले ही हैं। सिर्फ आपने क्या करना है कि हल्का सा जो सा इसको 4 काबले खोलेंगे तो आपको वाल, बोकियाँ और सारी चीज़ें इसकी नज़र आ जाएंगी। तो अब आपने क्या करना है कि ये छोटा रेंच ले लेना है और ये आप 15 की चाबी है, इसको आपने क्या करना है कि ये आपने इसको हल्का सा नीचे से डालना है और इसको ऊपर से आपने ये टाइट कर लेनी है। ठीक है दोस्तों, ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, और बराबर में आपने टाइट करना है, दोनों आमने सामने से टाइट करना है कि आपको जो सा है एक तो हेड जो सा उसका वो जो सा का है नक्का है वो टूटे ना। आमने सामने से टाइट करेंगे, एक तो जैन भी पूरा प्रॉपर बैठेगा और दूसरी बात है कि आपकी लीकेज जो सी है सक्शन में वो आपकी लीकेज नहीं रहेगी, हवा नहीं लेगा। ठीक है, इसको बराबर से आपने टाइट करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना, बराबर से टाइट करना है। एक साइड से आप ज़्यादा टाइट करेंगे तो वो टूट जाएगा, नका आपका टूट जाएगा, एक साइड से अनबैलेंस बैठेगा। ये लाजमी आपने ख्याल करना है, जब भी खोलते भी हैं तभी आप इसका ख्याल रखा करें कि आमने सामने वाला इसका जो पेच है वो खोलें। और जब भी टाइट भी करते हैं तो आमने सामने वाला जो सा है इसका हेड जो सा है वो टाइट करें कि आपको प्रॉब्लम ना हो, आपका हेड जो सा उसको भी नुकसान ना हो, ना टूटने का ख़तरा हो, और आप आसानी से भी इसको टाइट भी कर सकते हैं। 15 की चाबी इसको लगी होती है ज़्यादातर। ठीक है दोस्तों, ये आप चेक कर सकते हैं। अब हमने इसको हेड जो जोड़ दिया है, अब आपको चेक भी चलाते हैं, चला के भी चेक कराएंगे कि आपको किस तरह आपने इसका चेक करना है इसकी भाई ये बोकियाँ वाल आपकी सही डली हैं या नहीं सही डली। अच्छी तरह आपने इसको टाइट करना है, देखना है, नक्का नहीं तोड़ना बकाया, खैर है कोई बात नहीं है, लेकिन ये एक अच्छी तरह इसको टाइट करना है। जैन जब अपन अपनी जगह पे बैठ जाता है प्रॉपर, तो आपने उसको फिर छोड़ देना है, बराबर रख के टाइट कर दें आप इसको। चारों काबलों को आप अच्छी तरह इसको देख लें कि ये लूज़ तो नहीं है। ठीक हो गया दोस्तों, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो सा है डोंकी पम्प की जो वाल और हमने जो जैन किट डालनी थी वो हमारी डाल चुकी है। छोटी छोटी जो सी होती हैं चीज़ें ये बंदा कर लेता है आराम से। अब हमने इसको क्या करना है कि इसकी जो बोकी वाली और ये वाला है, ये हमने इसको चला के वैसे चेक कर लेना है कि ये सक्शन कर रहा है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा बाद में आपने ये जैन जो सा है ये आपने लगा लेना है, ये इधर इसके लगेगा। ठीक हो गया दोस्तों,
ये आप हेड को चेक कर सकते हैं इधर। आपने जिधर से जैन खोलना है उसकी अच्छी तरह सफाई करनी है। अच्छी तरह सफाई करेंगे तो आपको वापस मुश्किल नहीं होगी कि आपका एयर का मसला बन रहा है या फिर ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको आपने टाइट जब भी करना है, इसको 13 की चाबी से करना है। इसको 13 की चाबी लगी होती है। ठीक है दोस्तों, आराम से इसको आपने इसको एक साइड से हल्का से इसको टाइट करके आपने दूसरी साइड से भी इसको चेक कर लेना है। इसको भी आपने अच्छी तरह इसको टाइट कर देना है कि ये यहाँ से भी पानी के अगर आपने डालते हैं उसके अंदर तो आपकी लीकेज ना हो। शांति राड़ी दो। ये 13 की टिराड से आपने आगे चाबी डाल के आपने इसको अच्छी तरह टाइट कर देना है कि आपकी लीकेज ना हो वहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो डोंकी पम्प का है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम हो चुका है और हमने ये आप चेक कर सकते हैं, इसको हमने डाल दिया है। अब आपने क्या करना है कि इसका ये ऊपर वाला जो नट है इसको आप चेकिंग का आपको तरीका बताते हैं भी चेकिंग आपने किस तरह करनी है। इसको पानी डाल के तकरीबन 1 लोटा आप अगर डालते हैं तो आपका जो सा है वो पानी का पता चल जाएगा। अब आपको आगे लो, ये देखिए रख सकते हैं आप इसको। हम आप आगे हाथ रखते हैं तो इसको आपको चेक कराते हैं इसकी सेक्शन। ठीक है दोस्तों, अंदर लाओ, थोड़ा आगे लाओ इधर। ये आप चेक कर सकते हैं इसके अंदर से। ये देखें आवाज़ आ रही है आपको। अब हम तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं। इंशाल्लाह मज़ीद भी और वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। इफ्तिखार अली को नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। इफ्तिखार अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।